हेलो दोस्तों, देखो ये लगाव का नतीजा। अगर तुम किसी पेट को प्यार से रखते हो तो वो आपके पास ही रहेगा। देखो, चले राजा, आजा बेटा। देखो राजा, आजा, चल हाथ पे आजा। देखा गाइस, चल बैठ जा बेटा, बैठ जा। ये होता है प्यार। प्यार हर किसी को अच्छा लगता है, चाहे वो इंसान हो या जानवर। लाइक करे यार।